আয়কর দপ্তরের অভিযানের পর প্রথমবার মুখ খুললেন কংগ্রেসের রাজ্যসভার সাংসদ ধীরাজ সাহ গত কয়েকদিনে কোটি কোটি টাকা উদ্ধার হয়েছে তার বাড়ির আলমারি থেকে কিন্তু এই সবই নাকি তার পরিবারের ব্যবসার টাকা এবার এমনই দাবি করলেন ধীরাজ সাহ তিনি বলেন এই নগদ টাকা তার মদের সংস্থা মদের ব্যবসা শুধুমাত্র নগদে হয় এবং এর সঙ্গে কংগ্রেস দলের কোনো সম্পর্ক নেই আমারা যে পরিবার হে সংযুক্ত পরিবার बहुत बड़ा परिवार है हमारा इसमें कुल हम लोग छः भाई थे छः भाई हैं और उनके बच्चे लोग भी हैं आज बच्चे लोग सब व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और हमारा सौ साल से भी ऊपर का जो कंपनी है या फिर ये पुराना यह बिजनेस है और हम यह जो कैश का जो पकड़ा गया है ये हमारे व्यापार शराब से संबंधित फार्मों का पैसा पकड़ा गया है हमारा परिवार पिछले सौ साल से अधिक से चलता आ रहा है तथा तो हमारा जो भी कारोबार है वह बिल्कुल पारदर्शी है आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो कैश पकड़ा गया है और शराब बिक्री का पैसा है क्योंकि शराब व्यापार में सारा सेल कैश से होता है यह पैसा सेल कलेक्शन था यह पैसा को कांग्रेस पार्टी तथा अन्य राजनीतिक दलों से कोई इसका इस पैसे का कोई संबंध नहीं है जो कि चर्चा में आया है तो इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ ये पूर्ण रूप से हमारे कंपनी का पैसा था और ये कैश का भी मैं जिक्र किया कैश से ही हमारा व्यापार चलता डेली आप लोग भी जानते होंगे शराब सर आप जहाँ जहाँ भी बिज़नेस होता है वह कैश का ही बिजनेस होता है तो वह कैश का ही यह बिजनेस है हमारा और मैं हमारे फर्म के बारे में बता देता हूँ कि बलदेव साहू प्रसाद साहू एंड संस के नाम से हमारे है दूसरा है रितेश साहू तो ये तीनों फर्म हमारे रिश्तेदार के हैं इसके अलावा हमारे और भी सारे रिश्तेदार लोग हैं उनके नाम से भी है यह फर्म चलता है जहाँ तक बी की बात जैसा है कि अखबार मीडिया के माध्यम से दिखाया जा रहा है वह कैश जो बरामद नहीं हुआ है वहाँ पर जो कैश को लोग बोलते हैं कि काफ़ी मात्रा में कैश वहाँ बरामद हुआ है वह हमारा है वहाँ पर है और शराब बनता भी है और वहाँ पर किसी तरह का भी कोई भी कैश नहीं पकड़ा गया और जो भी पैसा मीडिया के माध्यम से मेरा दिखाया जा रहा है वह सारा पैसा मेरा नहीं है यह पैसा मेरे परिवार तथा अन्य संबंधित फर्मू का है तो मैं यही आप को जानकारी दे रहा हूँ कि जो भी चीज़ आप मैं पढ़ कर बताए वो बिल्कुल सत्य है इसमें किसी तरह की भी कोई छिपाने वाली बात नहीं है आप इसको इस पर आप को भी मैं ঝাড়খন্ড এবং পশ্চিমবঙ্গের অভিযান চালানো হয় ঝাড়খন্ডের রাজ্য সভার কংগ্রেস সাংসদ শাহুর বাড়ি থেকে যেভাবে নগদ টাকা হয়েছে তাতে গোটা দেশের মানুষের চক্ষু চরম কাজ এ যেন টাকার খনি মেশিনও হয় টাকা গুনতে গুনতে ছাপিয়ে উঠেছে এরপর এই বিপুল পরিমাণ টাকা কালো টাকা বলেই তকমা দিয়েছে বিজেপি ফেরাজ সহ কংগ্রেস সংসদ হওয়ায় হাত শিবিরের দিকেই দুর্নীতির অভিযোগ উঠেছে যদিও অভিযোগ অস্বীকার করে ফেরাজ সহ দায় নিতে নারাজ কংগ্রেস নেতৃত্ব এদিকে ধীরাজ সহ কংগ্রেসের উপর কোন দোষ চাপাননি বরং এই টাকা পরিবারের ব্যবসার টাকা বলেই দাবি করেছে সেদিন ব্যুরো রিপোর্ট ওয়ান ইন্ডিয়া বাংলা